आज की बढ़ती पॉपुलेशन हम सभी के लिए एक बड़ी समस्या है और यह भी सच है कि हम सभी को सफ़र करने के लिए चाहिए गाड़ियाँ। हर रोज़ लाखों व्हीकल्स अलग अलग देश के कंपनियां रिलीज करती है जिसे हम में से ही कोई खरीदते हैं, जो कहीं ना कहीं डायरेक्टली हमारे रोड पर प्रेशर बढ़ाता है। अगर हमारा रोड की कंस्ट्रक्शन स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग ड्यूरेबल ना हो तो क्या होगा, आप अंदाज़ा तो लगा ही सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा फॉरेन कंट्री में यूज किए जाने वाले 10 अमेजिंग रोड मेकिंग टेक्नोलॉजी के बारे में, जिन्हें देखकर आप सोचेंगे कि काश ये टेक्नोलॉजी हमारे देश में भी होता। ये रोड के मजबूती और टिकाऊ से लेकर गाड़ियों के चाप और ट्रैफिक की वीडियो के साथ ही साथ बारिश के पानी और हर रोज हो रहे एक्सीडेंट की समस्या को भी ख्याल रखती है। रोड बनाने वाले मॉडर्न टेक्नोलॉजी और कंसेप्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। उससे पहले हमारे चैनल एडवेंचर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। जियो वेव ज्यादातर रोड बनाने के लिए कंक्रीट और अलकतरे का इस्तेमाल किया जाता है, फिर रोड रोलर से दबाकर रोड को पूरी तरह से तैयार किया जाता है। यही घिसी पिटी कंसेप्ट हर जगह हमारे देश में यूज होते आ रहे हैं, जिसके वजह से रोड कमजोर ही रहती है। आजकल की ये बढ़ती आबादी और रोड पर चल रहे हैवी फोर व्हीलर्स और दुनिया भर की गाड़ियों से इन रोड पर 24 घंटा प्रेशर बना रहती है और हैवी फ्रिक्शन के कारण ये रोड इन दबाव को सह नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से रोड की सरफेस कुछ ही महीनों में क्रैक होना स्टार्ट हो जाते हैं। फिर क्या नियम अनुसार लंबी समय तक टिक नहीं पाते हैं। करोड़ों रुपया इन्वेस्टमेंट से बनाई गई इस रोड को रिपेयर करने में भी लाखों खर्च हो जाती है। इसीलिए आजकल फॉरेन कंट्री में यूज किए जा रहे हैं कुछ अमेजिंग रोड मेकिंग प्रोसेस, जियो वेव और न्यू रोड मेकिंग टेक्नोलॉजी। इसके यूज से फॉरेन कंट्री का रोड काफी स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग ड्यूरेबल होती है। दरअसल जियो वेव 2 डायमेंशनल और 3 डायमेंशनल वाली नेट है जो पॉलिस्टर और पॉलीथीन फैब्रिक स्ट्रिप से बनी होती है। रोड बनाने से पहले इस नेट जैसे दिखने वाली ग्रिड को रोड पर फैलाया जाता है, फिर उसके ऊपर छोटे पत्थर, रेत और मटेरियल्स डाला जाता है। इस कंसेप्ट के वजह से रोड पर बिछे नेट और पत्थर के बीच में एक स्ट्रॉन्ग ग्रिप बनता है, जिसके कारण रोड बेहद ही स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग लास्टिंग होती है। दोस्तों, क्या जियो वेव रोड मेकिंग टेक्नोलॉजी हमारे देश में भी यूज करना चाहिए या फिर नहीं, हमें कमेंट में जरूर बताएं। फास्ट ट्रैक रोड मशीन एक अच्छी और बेहतरीन रोड बनने में रोड बनने वाले मिट्टी का अहम भूमिका होती है। कोई भी रोड या हाईवे बनने से पहले मिट्टी का जांच कराया जाता है, तभी एक स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग ड्यूरेबल रोड बन पाना पॉसिबल होता है। अब हर जगह परफेक्ट मिट्टी हो पाना भी पॉसिबल नहीं है, तो ऐसे जगह पर इमरजेंसी घड़ी में सफर कर पाना असंभव हो जाता है। इसलिए MGMS एक ऐसी फास्ट ट्रैक वे मशीन तैयार की गई है जिसे कैसे भी सिचुएशन में किसी भी जगह पर इंस्टेंट रोड बनाया जा सकता है। दरअसल ये गाड़ी मिलिट्री वालों को अपने औजार से भरे गाड़ियों के साथ मुश्किल जगह पर जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फास्ट ट्रैक एक पोर्टेबल रोड मेकिंग सॉल्यूशन है जिसे पहले मिलिट्री वालों के लिए बनाई गई थी, और इसकी कामयाबी देखकर इसे इमरजेंसी रिलीफ जैसे कि बाढ़, भूस्खलन और आपातकालीन के लिए भी इस्तेमाल होने लगा। पानी से लेकर जंगल और बद से बदतर हालत में खराब जगह पर कहीं भी ये फास्ट ट्रैक वे आपके लिए पोर्टेबल रोड बना सकता है। ये एक लाइट वेट स्टेनलेस एल्युमिनियम पैनल से बनी होती है जिसे मेटालिक स्पूल में लेपटा जाता है, जिन्हें सिर्फ 2 ट्रेंड आदमी 32 मीटर लंबी ट्रैकवे को 6 मिनट से भी कम समय में तैयार कर सकता है। ये 30 टन वजन को झेल सकती है, जिस पर हैवी मिलिट्री 4 व्हीलर से लेकर बड़े ट्रक भी आसानी से आ जा सकते हैं। रोड प्रिंटिंग मशीन दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, कोई भी छोटे रोड या हाईवे बनाने के लिए चाहिए होता है तैयारी, रोड बनाने वाले मटेरियल्स, वर्कर और ढेर सारे समय, जो कि काफी टाइम कंज्यूमिंग काम है। हजारों वर्कर रहने पर भी महीनों लग जाते हैं एक कंप्लीट रोड बनाने के लिए, क्योंकि रोड बनाना काफी हार्ड वर्किंग काम है। घंटों काम करने से वर्कर थक जाते हैं और 24 घंटा काम चलने पर भी कुछ ही दूरी का रोड बन पाता है। फॉरेन कंट्री में इस्तेमाल किया जाता है एक अमेजिंग मशीन जो कुछ ही घंटों में 1 किलोमीटर तक का रोड बना सकता है। जी हाँ दोस्तों, रोड प्रिंटिंग एक ऐसी मशीन है जो प्रिंटर के तरह बारीकी से रोड बनाता है। इसे देखकर कुछ पल के लिए लगेगा जैसे कि प्रिंटर से पेपर प्रिंट आउट हो रहा है। इसे चलाने के लिए सिर्फ 2 से 3 ट्रेन वर्कर काफी है, जो इस मशीन को सबसे खास बनाती है। जैसे जैसे ईंट इसमें भरता जाता है वैसे वैसे ये ऑटोमेटिक फ्रेम से निकलते हुए रोड बनता जाता है और कुछ ही पल में एक लंबी रोड तैयार कर देती है। इमरजेंसी रोड बनाने के लिए रोड प्रिंटिंग मशीन सबसे बेहतरीन तरीका है। सेफ्टी रोलर बैरियर गाड़ी से सफर करते वक्त एक्सीडेंट का डर हम सभी में बना रहता है,
क्योंकि एक्सीडेंट इंसानों द्वारा झेली गई दुनिया के सबसे बड़े समस्याओं में से एक है, जो कई जाने और घातक नुकसान के कारण बनते आए हैं। इसीलिए यूएस के ईटीआई कंपनी ने एक ऐसी गार्डरेल बनाया है जो दुर्घटना से होने वाले नुकसान को 70% तक कम करती है और सड़क दुर्घटना से सुरक्षा प्रदान करती है। रोलर बैरियर हाईली इलास्टिक शॉक एब्जॉर्बिंग मटेरियल इथाइल विनाइल एसीटेट से बनी है, जिसकी कोर बनी है यूरेथीन से। जब कोई गाड़ी इस रोलर बैरियर से टकराती है तो वहां से शॉक एनर्जी रिलीज होती है, जिसे रोटेटिंग बैरियर शॉक एनर्जी को रोटेटिंग एनर्जी में बदल देती है और व्हीकल को मूविंग डायरेक्शन के तरफ धकेल देती है, जिससे व्हीकल फिर से अपने ट्रैक पर आने में कामयाब हो जाती है। इसकी हाइट गाड़ी को रोड के बाहर निकलने से रोकती है। रोलर बैरियर को कुछ ऐसी जगह पर इंस्टॉल किया जाता है जहां ड्राइवर को गाड़ी चलाते वक्त अपने कंट्रोल खोने का डर होती है, जैसे कि घुमावदार रोड, डाउन हिल्स, यात्रियों का आवत जावत और स्कूल जोन। इसे इंस्टॉल करना बेहद ही आसान है और मेंटेनेंस भी सरल है। फिलहाल इसे फॉरेन कंट्री में ही इस्तेमाल किए जा रहे हैं और बहुत ही जल्द इसकी यूज हर कंट्री में होंगी। अगर आप भी अपने हाईवे पर ऐसी जान बचाने वाली गार्डरेल्स लगवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए ताकि हर पब्लिक को पता चले और सरकार से मांग करे। थ्रस्टी कंक्रीट। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं 60 सेकंड में आप कितने लीटर पानी पी सकते हैं? शायद आपका जवाब होगा 1 या 1.5 लीटर। जानिए थ्रस्टी कंक्रीट को, जो एक इनोवेटिव कंक्रीट है जिसे तैयार किया है टर्मैक कंपनी ने। ये कंक्रीट तकरीबन 8 से 80 गैलन यानी कि 4000 लीटर पानी सिर्फ 60 सेकंड में पी सकती है, जो वाकई में कमाल की दृश्य है। अगर पानी पीने का कंपटीशन हुआ तो आप पक्का हार जाएंगे। थ्रस्टी कंक्रीट टॉप मिक्स परमिएबल से बनी है, जो एक रिफॉर्मुलेटेड और ड्यूरेबल रोड मेकिंग मटेरियल है। इसकी सरफेस वाटर अब्जॉर्बेंट और पोरस मतलब छोटे छोटे छेद से बना है, जो तूफान के दौरान बारिश के पानी को पोरस लेयर के जरिए ऑब्जर्व कर लेती है और पानी ड्रेनेज सिस्टम से होकर ग्राउंड वाटर में चला जाता है। कुल मिला के ये बाढ़ को काफी हद तक कंट्रोल कर सकती है। स्मार्ट क्रॉसिंग रोड। दोस्तों, हमारे देश में ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए अभी तक ट्रेडिशनल ट्रैफिक लाइट ही यूज हो रहे हैं, पर फ्यूचर में बहुत ही जल्द हमारे पास होगा स्मार्ट क्रॉसिंग रोड। ये डायरेक्ट लाइन द्वारा डेवलप की गई रेस्पॉन्सिव रोड क्रॉसिंग प्रोटोटाइप है, जो कैमरा, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और लार्ज एलईडी स्क्रीन से चलती है, जिसके ऊपर से चलते ही ऑटोमेटिक ट्रैफिक लाइट डिस्प्ले होती है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट होने का चांस बिल्कुल ही कम हो जाती है। इन सड़क पर स्पेशल कैमरा लगी होती है जो लोगों को, साइकिल चालक और कार को आइडेंटिफाई करती है और साथ में उनके मूवमेंट को भी ट्रैक करती है। उसी तरह बड़े ग्रुप के लिए जेब्रा क्रॉसिंग को भी बड़ा कर सकता है। द डांसिंग ट्रैफिक लाइट। स्मार्ट रोड का दूसरा एग्जाम्पल है द डांसिंग ट्रैफिक लाइट। यूएस के कुछ सिटी में एक ऐसा टेक्नोलॉजी डेवलप की गई है जहां पर ट्रैफिक सिग्नल लाइव डांस करती है। दरअसल आजकल हर जगह ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए ट्रैफिक लाइट या ट्रैफिक सिग्नल को काम में लिया जाता है और यही सिग्नल रोड क्रॉसिंग करने वाले पर्सन और रनिंग व्हीकल को कंट्रोल करती है, जिसकी वजह से रोड एक्सीडेंट होने का चांस काफी हद तक कम हो जाती है। पर कुछ लोग अपने डेली लाइफ में इतना बिजी होते हैं जो ट्रैफिक सिग्नल और ट्रैफिक लाइट को देखते हुए भी नजरअंदाज करते हैं और हाईवे पर निकल पड़ते हैं, जिसकी वजह से रोड एक्सीडेंट का चांस बढ़ जाती है। इसीलिए ऐसी क्रेजी पर्संस के लिए द डांसिंग ट्रैफिक लाइट को यूएस के कुछ बिजी सिटी में इस्तेमाल किया जाता है। क्रॉसिंग रोड के साइड में एक ऐसी रूम की सेटअप की होती है जिसमें कोई भी इंटरेस्टेड पर्सन जाकर डांस कर सकते हैं और उसी डांस को रूम में लगे कैमरा और सेंसर के मदद से फॉलो करके एज इट इज ट्रैफिक सिग्नल के ऊपर दिखाया जाता है, जो रोड क्रॉसिंग कर रहे हर पब्लिक को अट्रैक्ट करती है, जिसकी वजह से वीडियो और ट्रैफिक कंट्रोल कर पाना पॉसिबल हो पाता है। द सोलर रोडवे। ये विशेष रूप में इंजीनियर सोलर पैनल का एक मॉड्यूलर सिस्टम है। इस पैनल में स्मार्ट माइक्रो प्रोसेसिंग सोलर यूनिट होती है जो उन्हें और इंटेलिजेंट बनाती है। ये सेंट्रल कंट्रोल स्टेशन और व्हीकल को एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करने की अनुमति देती है। इन पैनल में हीटिंग एलिमेंट होती है जो आइस और स्नो को पिघलाने के लिए हीट प्रोवाइड करती है और तो और ये रोड पर रहे पानी को भी इवेपोरेट करती है। हर पैनल में एलईडी लाइट लगी होती है जो सभी तरह के स्टैंडर्ड सिग्नल और लाइन को रोड पर दिखाती है, जो रात में सेफ ड्राइविंग के लिए बेहद ही काम आता है। ये सनलाइट को एब्जॉर्ब करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करती है। इस पैनल को देखकर सभी लोग हैरान रहते हैं क्योंकि ये पूरी तरह से ग्लास से बनी है।
आपको बता दूं कि यह सामान्य ग्लास नहीं है। एसआर पैनल विशेष रूप से तैयार टेम्पर ग्लास से बने होते हैं। अपने प्रेशर सेंसिटिव पैनल के मदद से इंसान, जानवर और व्हीकल में फर्क कर सकती है। अगर आप रियल गेमिंग का शौक रखते हो तो एसआर पैनल आपको प्लेइंग कोर्ट तैयार कर देगी। ये ग्राउंड को बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, क्रिकेट और बहुत सारे ग्राउंड में कन्वर्ट कर सकता है। इस 16 रोडवे प्रोजेक्ट में एक केबल कॉरिडोर भी शामिल रहती है जो रोडवे के साथ चलती है, जिसमें हर तरह के वायरिंग होते हैं जो लटकती हुई तार के समस्या को खत्म करती है। रोड पेंटर, ये मशीन रोड पेंटिंग के लिए इस्तेमाल होती है। दरअसल रोड पर मार्किंग और लाइनिंग व्हीकल को प्रॉपर मूव देने में काम आती है, जिसे बनाना खुद में एक आर्ट है। ये मशीन एक स्पेशल पेंट को स्प्रे करती है जिसमें थर्मोप्लास्टिक मटेरियल्स और लाइट रिफ्लेक्टिव ग्लास बीड होती है, जिससे मार्किंग ज्यादा दिनों के लिए बनी रहती है और इसकी विजिबिलिटी रात में बढ़ जाती है। ये कंपनी अलग अलग डिजाइन के रोड प्रिंटिंग मशीन बनाती है जो सिटी से लेकर हैवी ट्रैफिक रोड में भी आसानी से पेंट कर सकता है। द रोड जिपर, हर बड़े सिटी में हैवी क्राउडेड ट्रैफिक हम सभी के लिए एक बड़ी समस्या पैदा करती है। किसी को स्कूल जाना हो या फिर ऑफिस या कहीं इम्पोर्टेंट काम के लिए निकलना हो तो हैवी ट्रैफिक से गुजरना पड़ता है, जो हम सभी के लिए सरदर्द है। इन्हीं ट्रैफिक को कुछ हद तक कम करने के लिए द रोड जिपर को बनाई गई है, जो रोड के कैपेसिटी को जरूरत पड़ने पर बढ़ा सकती है, विटेज रील को कम या ज्यादा करके। इस मशीन के मदद से रोड पर बैरियर वॉल बनाना बेहद ही आसान, सटीक, तेज और बजट फ्रेंडली हुआ है, जिसकी वजह से रोड की वाइडनिंग प्रोसेस काफी सस्ती हुई है। ये मशीन रोड के थिकनेस और सिटी ट्रैफिक के मुताबिक बैरियर वॉल को रियल टाइम में बदल सकती है। साथ ही साथ व्हीकल के शेप और डायनामिक फ्लो भी बनाती है। दोस्तों, इनमें से कौन से रोड मेकिंग टेक्नोलॉजी आपको सबसे ज्यादा पसंद आता है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आने पर लाइक एंड शेयर करें और ऐसे ही रोमांचक और दिलचस्प वीडियो देखने में रुचि रखते हैं तो हमारे चैनल एडवेंचर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।